हाय एवरीवन, वेलकम टू सिंपल होम टिप्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक घरेलू नुस्खा शेयर करने वाली हूं जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। सर्दियों के मौसम में तो यह रामबाण की तरह काम करता है और इसको बनाना भी बेहद आसान है। इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता होगी। तो चलिए दोस्त, देख लेते हैं कि इस नुस्खे को यानी इस रेसिपी को कैसे बनाना है। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने गैस पर एक पैन चढ़ा दिया है और अब इसमें मैं 1 ग्लास दूध डाल दूंगी। दूध से मैंने मलाई निकाल ली है, क्योंकि अगर मलाई रहेगी तो गले में खराश हो सकती है या खांसी की समस्या हो सकती है। तो इस दूध को पहले एक उबाल आने तक गर्म कर देना है। तो मैंने गैस का स्टोव मीडियम फ्लेम पर कर दिया है। जब इस दूध में उबाल आ जाए तो अब मैं इसमें 1 चुटकी हल्दी पाउडर डाल दूंगी। अगर आपके पास कच्ची हल्दी अवेलेबल है तो आप उसके भी कुछ टुकड़े डाल सकते हैं। हल्दी पाउडर के बनिस्बत वह ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। मेरे पास अभी कच्ची हल्दी अवेलेबल नहीं है तो मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। हल्दी पाउडर डालने के बाद इसको आधा से 1 मिनट तक हल्की आंच पर उबालना है, ताकि जो हल्दी है वो अच्छी तरह से पक जाए और इसका टेस्ट कच्चापन ना आए। दोस्तों, इस दूध को बच्चे या बड़े सभी ले सकते हैं। खासकर बच्चों के लिए तो यह बहुत ही फ़ायदेमंद है। सर्दियों के मौसम में अगर हम रोज़ाना बच्चे या बड़े लेते हैं तो हमें सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। जैसा कि हम जानते हैं कि हल्दी सैकड़ों साल से हमारे यहाँ यूज किया जाता है, चाहे सर्दी हो, जुकाम हो या किसी तरह के जोड़ों का दर्द हो। और सर्दियों के मौसम में तो जोड़ों का दर्द काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। तो जिनको इस तरह की भी समस्या है तो वो इस दूध को ले सकते हैं। अब आधा मिनट हो गया है और हल्दी अच्छी तरह से पक गया है। तो अब गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और इसको 20 से 25 सेकेंड तक के लिए छोड़ देना है। जब यह दूध थोड़ा सा सेटल हो जाए, थोड़ा सा टेम्परेचर इसका कम हो जाए, तो अब इसमें मैं 1 चम्मच जैगरी यानी गुड़ डाल दूंगी, जिससे इस दूध का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा, काफ़ी अच्छा आ जाएगा। आप गुड़ की जगह शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि बिल्कुल गर्म दूध में शहद को ना घोलें। जब दूध गुनगुना रह जाए तब आप उसमें शहद डालकर इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये हल्दी वाली दूध जो है बनकर तैयार हो गई है। अब इसको छान के आप सर्व कीजिए। बच्चे या बड़े सभी ले सकते हैं। अगर सोने से पहले इस दूध का इस्तेमाल करते हैं तो वह बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। ऐसी ही यूजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। इससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आपसे जल्द ही मिलती हूँ एक और यूजफुल वीडियो के साथ। तब तक अपना और अपनी फैमिली का विशेष ध्यान रखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।